one more gentleman going to join us on stage. Come on, everybody. Let's give it up for Vishnu Sankar, sir. Come on, everybody. The Chief Cluster Officer at And TV, Big Magic and Music Cluster. All right, then. So I would request you all to please have a seat. All right, so Sid, thank you this since that I have met you over there also. I mean, Zing, and you've been already, like, you know, ruling the hearts of, I don't know, number of people already out there, globally, in fact, not only in India. So your association with Zing, what would you like to speak about that? How did it all happen? Like, please, over to you. See the vibe and the tribe. I mean, these are the two things jisse main sabse zyada relate karta hu. I started off with, you know, Gully Boy, the gang, the tribe. And that film kind of changed the whole vibe of the, you know, nation that time. So, meri shuruaat thi, and it's always going to be very close to me. And again, relating to this, because it's the same positivity. It's youth, it's energetic, it's young. And I think that's my audience, you know, and I'm growing along with them. And you know, usually hota kya hai ki aisa kehte hain ki, you know, jo youth hai hamare, because they are, you know, always evolving, aisa lagta hai ki log unhe samajh nahi pa rahe, kyunki mere sath bhi aise hi ho raha tha. Main CA kar raha tha aur karna mujhe matlab actor banna tha, to aise lagta tha yaar log samajh nahi pa rahe ki main kya chahta hu. क्योंकि जो आज की यंग जनरेशन है, जो युवा पीढ़ी है, दे नो व्हाट दे आर डूइंग. दे आर वेरी मच अवेयर बिकॉज ऑफ द इंटरनेट एंड यू नो द इन्फ्लक्स ऑफ डिफरेंट फिल्म्स, म्यूजिक, यू नो डिफरेंट काइंड ऑफ यू नो कंटेंट व्हिच दे आर वाचिंग एवरी डे ऑन द सोशल मीडिया. सो जो इतना अवेयरनेस है, सडनली आई थिंक समटाइम्स द जनरेशन व्हिच इज एल्डर टू अस, दे डोंट अंडरस्टैंड, बिकॉज हर बार वो कहते हैं यार हमारे ज़माने में ये नहीं हुआ करता था. So they don't understand, you know, that the youth has a voice. And the voice, I think, matches exactly with, you know, what Zing stands for, which is giving them a voice, understanding where they're coming from, and exactly delivering the kind of music, the kind of content, which is fresh, which is young, which is a little, you know, well, different. You know, and path breaking in a way. K dramas, you know, aajkal Parasite jab se Oscar jeeti hai, Squid Games, you know, aur itne sare shows hain. K drama bacche bahut pasand kar rahe hain. Mera bhai hai 18 saal ka, K dramas dekhta rehta hai. Main bhi dekhta hu, BTS sunta hu. So ye sari cheeze aa rahi hain, and the youth is very much aware. So I think this is what you know, Zing stands for, that not restricting the youth, not telling them ki kahan jana hai. Rather than opening the whole world, this pitara of new ideas, new energy, and having a, you know, putting that little zing into it. Zing, apni vibe, apni tribe. Exactly. Rightly said. Yes, ladies and gentlemen. And now the most awaited moment. Ji ha. So I would request Argo sir, Vishnu sir, and Siddhant. We're going to unveil the refreshed Zing logo. Out there. It's already there. With some sort of music also, if I'm not wrong. Yeah, yeah. Can we? Yeah, obviously. Okay. Neki or pooch pooch? Bilkul bhi nahi. I mean, obviously, we're going to do this with lots of energy. And everybody, let's... The most awaited moment out here with us. Come on. All right, so here it goes. 3, 2, 1, and sync. Apni vibe. Apni tribe, the unveiling of the logo, the refreshed logo has already happened. Wow. Please have a seat, thank you. And yes, now I'd request, you know, this Q&A, whatever questions you all have, let's do it. And all right. Yes. Okay. All right, so I would request my people to just dim the light. We're going to have the brand film over the screens out there. Yes. And after that, definitely Q&A, things are getting done out there. Please have a seat.
All right, so media, let's get ready. Yes, over to you all. Thank you. Hi, Siddhant. कहाँ छुप के बैठे हो तुम? सामने एकदम. Usually सामने बैठते हो, एकदम अचानक कैसे रिवील आया तुम्हारा? No, I have a question. So, you know, in the last, you said that when you were young and you wanted, he also shared a story of KL Rahul. I feel most youngsters have that story where they are judged often for making a choice because India is a country where I think most of our relatives feel that they can make those choices for us. Very seldom do you have parents, rarely, who support your dreams and passion because it doesn't align with the societal norms. I think yours, your parents have always been supportive. Today, मुझे सिर्फ जानना है कि कभी ऐसा हुआ है कि जब आपके मम्मी पापा ने आपके dreams को support किया और आपके relatives ने उनको judge किया, क्योंकि that has happened to a lot of people, including me. So I want to know if that has happened to your parents and to you. Thank you. ये तुम हमेशा ऐसे deep questions पूछते हो और मैं चला जाता हूँ flashback में. I think India as a country is a very, emotionally connected in a way. जितनी भी families हैं, दूर की relatives हैं, अभी-अभी nuclear families बनने लगी हैं. लेकिन जो joint family और जो culture है, वो अभी भी है. So I think वो judgment कहीं ना कहीं it comes from care, even the relatives who are judging you, कि यार मतलब कुछ लड़के का होना चाहिए life में, you know. That thing always comes from care and from a part where they don't, they're not comfortable if you grow out of that community or that culture. But sometimes, as individuals, you have to understand that you have to care for yourself, care for your dreams, care for your choices as well. And that's the conflict we are facing, I think, as we are growing up in this country. And obviously, because of this, there's so much awareness now, even they are getting to understand it's okay if my boy chooses a dream, wishes to follow it. Dheere dheere ho raha hai, but it's obviously going to take a lot of time and gradually it will, we will reach a point where nobody will care, which is also again sad, which is, America, where people don't care what are you doing. Yahan pe pyar se hi aata hai, lekin wo restrictive, everything has a disadvantage and advantage. Well, yes, my parents have been judged by, for letting me do what I wanted to do in life. And judgment coming in प्यार के packet में कि यार अपने बेटे को कुछ करवा लो, नहीं तो क्या करेगा, देखो उसका बेटा ये कर रहा है, तुम्हारा बेटा थोड़ा कुछ अलग रास्ते पर निकल गया है, देखो कहीं आवारा ना हो जाए life में. तो ये सारी चीज़ें आती थी. सो माई पेरेंट्स ऑलवेज वर, दे हैव टू लिसन टू देम बिकॉज दे ऑल्सो हैव टू बी पार्ट ऑफ द कम्युनिटी. सो यू कॉन्ट टेल देम, यू कॉन्ट एक्सप्लेन इट टू देम एवर. द ओनली वे यू कैन डू इट इज़ बाई योर एक्शंस. सो इट वॉज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक माई पेरेंट्स प्राउड, क्योंकि कल तक जो सिखा रहे थे, अगर तुमने करके दिखा दिया तो कल तुमसे सीखेंगे. इट्स अ सिंपल थिंग. सो उनको बता नहीं सकते, उनके साथ आप झगड़ा नहीं कर सकते कि नहीं आपको क्या पता मेरा बेटा है. वहाँ पे सुन के हमेशा पापा कहते थे हाँ ठीक है आप सही बोल रहे हैं, मैं समझाता हूँ उसको. नहीं वो कुछ ऐसा नहीं कर रहा है, वो तो ऐसे ही मतलब ट्राई कर रहा है चीज़ें, उसको करना तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी है. तो वो चुप हो जाते थे, वो भी खुश, मम्मी पापा भी खुश. और पापा मुझसे हमेशा कहते थे कि जिस फील्ड में तुम जा रहे हो मीडिया, उसमें कभी तुम्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी बताने की कि मैं कुछ कर रहा हूँ. अगर कुछ हुआ तो पता चल जाएगा, और नहीं हुआ तो ऐसे ही रहते हैं चुपचाप. तो ऐसा हमने कुछ फिगर आउट किया था कि वो भी खुश रहे, हम भी खुश रहें. और अचानक जब गली बॉय आई, इनफैक्ट इनसाइड एज के बाद तक पेरेंट्स ने नहीं बताया था कि वो एक्टिंग करने वाला है. उन्होंने कहा था नहीं, वो ऐसे ही चलते चलते ऑडिशन पहुंच गया, सिलेक्ट हो गया, तो उसने ऐसे ही कर दिया, दे तो रहा है ये फाइनल. लेकिन जब गली बॉय आई, उसके बाद जब फोन आए कि अरे ये तो पता है नहीं, ये तो बहुत अच्छा है, तो तब डैड ने बताया कि हाँ तो क्या बस ये नहीं करना चाहिए उसको, तो बहुत अच्छा कर रहा है. तो फिर उन्होंने हाँ शायद नहीं करेगा, पता नहीं, ये भी अभी भी उसके हाथ में है. तो डैड ऑलवेज मेंटेन्स इट एंड आई थिंक ही टेक्स लाइक, वो थोड़ी खिंचाई भी ले लेते हैं वैसे उस तरह से. बट सेंसिटिवली डील करना चाहिए, बिकॉज ऐसा नहीं है कि मेरे रिलेटिव गंदे हैं, वो मुझे, उनका अपना एंगल है, वो भी प्यार मोहब्बत से बोल रहे हैं, तुम्हारे दादा परदादा को देखा हुआ है, तुम्हारे चाचा को देखा हुआ है, तो वो केयर से आते हैं कि यार ये परिवार का कुलदीपक है, इसका कुछ होना चाहिए तो एक थोड़ा नाम रहे समाज में. तो ये जो समाज वाली फीलिंग है, दैट्स व्हाट इट इज़. एंड आगे चल के ये शायद कहीं फेड हो जाएगी,
जब कोई पूछेगा भी नहीं किसी से कि यार पता भी नहीं होगा तुम्हारी बुआ जा रही है, बुआ की बेटी तुम रिलेटेड हो ये भी नहीं पता होगा. वो दिन बहुत जल्दी आने वाला है लेकिन वो भी दुखद है. सो आई लाइक द केयर बट यू हैव टू जस्ट शो इट बाय एक्शंस आई थिंक. Hi Siddhant. Hello, this is Hemant Sangani from Damkam Media. Hello sir. Siddhant, this your career started by chance, Gully Boys, and you have achieved the stardom till date. Now you are in a position to endorse the brand whichever you want to. What was that one elementary thing about Zing which made you be the face of Zing? Well, जो इसका sound है ना जब आप Zing कहते हैं तो कुछ एक जिंग सेंसेशन होता है जो कि एनर्जी कहीं ना कहीं फील होती है. एक तो वो है, दूसरी बात यह है कि आई थिंक ये काफ़ी यंग है, जो यूथ है, जो मेरी ऑडियंस है, जिन्होंने मुझे जो मेरे फैंस हैं वो सारे यंग 18 से कुछ 25-30 साल के लोग हैं जो म्यूज़िक सुनते हैं, जो फ्रेश म्यूज़िक सुनते हैं. तो मेरी ऑडियंस वहाँ थी इस ब्रांड के पास, और मैं कहीं और था तो मुझे लगा यार मुझे जल्द से जल्द भाग के इस ब्रांड के पास आना है और इसे एंडोर्स करना है, क्योंकि मेरी जो वाइब है, जो मैं जिस तरह से हूँ, मतलब कि थोड़ा लाइफ में यू नो थोड़ा कूल रहना चाहिए, थोड़ा रिलैक्स रहना चाहिए, कुछ नई नई चीज़ें, कुछ नए नए म्यूज़िक, कुछ नई नई फिल्में, कुछ नया करना लाइफ में. तो आई थिंक दैट्स वॉट इनोवेशन एंड यू नो उसके साथ एक कूल फैक्टर जो है वो है Zing, और इसी वजह से मुझे था कि यार मुझे इसका यू नो आई वांट टू बी अ पार्ट ऑफ इट. एंड मोस्ट इंपोर्टेंटली नाउ बीइंग फेस ऑफ Zing, तो सिंस यू वाइब विद द यंगस्टर्स, सो देयर विल बी एनी इनपुट्स फ्रॉम योर एंड फॉर एनी फ्यूचर प्रोग्राम्स कमिंग ऑन Zing, और यू विल बी पार्ट ऑफ इट आल्सो इन फ्यूचर? आई मीन इनपुट्स तो अभी फिलहाल ऐसे कुछ है नहीं, आई थिंक बिकॉज दे हैव द बेस्ट म्यूजिक, दे हैव द बेस्ट. अभी के ड्रामास आ रहे हैं कोरियन, काफ़ी जो यंगस्टर्स हैं वो देख रहे हैं आजकल, तो पता नहीं अभी मतलब कोरियन इंडस्ट्री में चांस मिले ना मिले मुझे लेकिन मेरे गाने आते रहेंगे. ऐसी चीज़ें करूँगा, ऐसी फिल्में करूँगा कि जो गाने यहाँ पे आए और जो यूथ से कनेक्ट हो जाए. विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू सर. क्वेश्चन टू विष्णु शंकर, आई थिंक यू वर इन MTV ऑल्सो. जी हाँ. So what a switch from MTV to Zing, not and MTV. It's not only for youth, mind you, it's for us also. Siddhant, Zing बहुत पुराने पुराने गाने भी दिखाता है. Okay, no, not MTV. I look after Ant TV. Okay, Ant TV. Ant TV. So why switch over to this music thing? Not switch over. I'm still handling that and this. Okay, so what is the marketing strategy, you know, that this newfound thing will be carrying forward, and why this guy as the brand ambassador, Siddhant? So basically, Zing has been a very youth channel. In fact, Zing introduced the fictional piece, which was missing along with music. Zing introduced the fictional piece, and we have been, I will say though, we have got a very positive response from the audiences, and our most popular show was Pyar Tune Kya Kiya. Now, why Siddhant? Definitely, I mean, like what he mentioned and about himself and the way we are, what we are trying to position and bring that platform where the gaps can be filled. I think Siddhant is the best and the rightest fit for this, for the campaign. That's why we chose Siddhant. And we are thank you for like, you know, coming on board with us. Siddhant, since you are the youth sensation, latest, so are you all set to dethrone Varun Dhawan? सही सही बोल ना. नहीं नहीं मैम. वो तो उसके बहुत youth fans हैं, you know. नहीं नहीं मतलब ऐसा नहीं है मैम. मैं खुद उनका fan हूँ. College में था तो student of the year आई थी, और मैं खुद उनका fan हूँ. ऐसा कोई dethrone नहीं है. उनके फैंस भी हैं और उनके कुछ फैंस हमारे फैंस भी हैं, तो बार्टर चलते रहना चाहिए आई थिंक फैंस का यहाँ से वहाँ, क्योंकि सबकी फिल्में पसंद होनी चाहिए. आजकल तो पूरा ही खुल गया पिटारा, तो पता नहीं कौन किसका फ़ैन है, कौन कहाँ जा रहा है, कौन कैसे, सब लोग सारी फिल्में देख रहे हैं. काफ़ी वाइड हो गया है एक तरह से. तो यहाँ पर आई थिंक लड़ाई फैंस की नहीं है, यहाँ पर लड़ाई कॉन्टेंट की है. यहाँ पर लड़ाई एज एन ऑडियंस, जैसे कि आपने कहा कि पुराने गाने भी आते हैं,
सॉरी मैम, मैंने मिस कर दिया वो, क्योंकि मैं पुराने गाने भी सुनता हूँ, मम्मी पापा मेरे सुनते रहते हैं. मुझे नहीं लगता कि ये कोई फोकस पॉइंट है, यू नो, कि यूथ इनका है. आई थिंक अब जो भी फिल्में बन रही हैं, जो कह रहे हैं पैन इंडिया, ये सबके लिए बननी चाहिए, और तभी आई थिंक हम आगे बढ़ेंगे. क्योंकि कब तक अपने आप में ही हम लड़ते रहेंगे. अभी ऑस्कर्स भी जाना है, कोरियन फिल्में पहुंच गई हैं वहाँ पे, हम अपने में ही हैं कि तुम्हारा ये हमारा ये. तो फैंस का भी वही है मैम. आई थिंक जो भी जिसके भी फैंस हो, दे डिज़र्व द बेस्ट. चाहे वो मेरे हों, चाहे वरुण के तो काफ़ी ज़्यादा हैं, दे जस्ट डिज़र्व द बेस्ट कॉन्टेंट. एंड आई डोंट थिंक अब फैंस भी वो रह गए हैं आपके हमारे, जो मेरे मम्मी पापा कहते हैं, और आप जानती होंगी उस ज़माने के जो स्टार्स थे, तो फैंस मतलब चाहे कैसी भी फिल्म हो, वो जाते थे, वो फिल्में देखते थे, वो एक लॉयल्टी थी. आई थिंक वो लॉयल्टी फैक्टर एनीवे मिसिंग है, बिकॉज ऑफ स्टार्स के फैंस नहीं है, अब कंटेंट के फैंस है. अगर आप मुझे एंटरटेन कर रहे हो तो मैं आपका फ़ैन हूँ, नहीं तो फिर यहाँ पे वो नहीं है. तो इस वजह से हम पे ज़्यादा प्रेशर है एज एक्टर्स, क्रिएटर्स पे ज़्यादा प्रेशर है कि अच्छा कॉन्टेंट बनाएँ, क्योंकि शायद हमें वो लिबर्टी नहीं है जो हमारे से पहले शाहरुख सर, चाहे अमिताभ सर, आमिर सर, सलमान, जिनके अभी भी उतने लॉयल फैंस हैं. तो हमारे फैंस तो जो भी है हमको बस बचाने हैं, बांटने नहीं हैं. तो ये कहना चाहूँगा. आप कह रहे थे कि ऑस्कर्स भी जाना है. कल ही हमारी वार्तालाप हुई करण जौहर से, तो कह रहे थे कि अब कुछ पैन इंडिया और कुछ नहीं है, वी आर इंडियंस एंड आरआरआर एंड ऑल दीज फिल्म्स हैव प्रूव्ड, यू नो, दैट वी आर डन वेरी वेल. नाउ वी डोंट नीड टू गो टू फेस्टिवल्स, वी डोंट नीड टू गो टू ऑस्कर्स, वी आर सेल्फ this thing, you know. क्या कहना चाहेंगे जी? मैं वैलिडेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, हमें वहाँ जाके ऐसा कोई वैलिडेशन नहीं. मैं कहना चाहता हूँ कि जो लोग यहाँ पे जो फिल्में पसंद करते हैं, मैं चाहता हूँ कि वो फिल्में वहाँ भी दिखाई जाएं, ताकि एक हम भी एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म में, नॉट फॉर वैलिडेशन, जस्ट फॉर देम टू अंडरस्टैंड कि हमारा भी एक आर्ट है जो 100 साल से चला आ रहा है. तो मेरे लिए वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि वो उस स्टेज पे जाएं और लोग तालियां बजाएं हमारे कल्चर को देख के, हमारे आर्ट को देख के, रादर देन वैलिडेशन. वैलिडेशन की तो बात ही नहीं, हमने इतनी बड़ी बड़ी फिल्में बनाई हैं हमारे इंडस्ट्री में, मुगले आज़म से लेके लगान हो गई, और बहुत सारी फिल्में हैं, आरआरआर है. तो मुझे नहीं लगता कि कहीं कम है किसी भी फिल्म से. मैं ये समझता हूँ कि ये जितनी इसकी रीच वाइड हो, तो हमारा कल्चर वहाँ तक पहुँचे और लोग वहाँ बैठें और उस चीज़ को एक्सपीरियंस करें, क्योंकि हमारे इमोशंस जिस तरह से हम दिखाते हैं वो काफ़ी अलग होते हैं, ड्राई नहीं होते. मुझे लगता है वहाँ के इमोशंस काफ़ी ड्राई होते हैं, यहाँ थोड़ा एक कुछ रस होता है. वो रस मैं चाहता हूँ कि दुनिया में फैले. और तो इट्स नॉट कमिंग फ्रॉम अ प्लेस ऑफ वैलिडेशन, इट्स जस्ट कमिंग फ्रॉम अ प्लेस ऑफ यू नो दैट आई एम प्राउड दैट यू नो वी आर अ पार्ट ऑफ दिस यू नो कंट्री एंड सिनेमा, चाहे जहाँ से भी आए वो. Is it on? Yeah. Sorry. Hi, Siddhant sir. Hello. Hi. Yeah. Siddesh. Hi, Siddesh. Sir, I wanted to ask. Sir, क्या बोल रहा है तू? Sorry. Sir. Sir, ये हैं. ठीक है sir. आप भी बड़े हो मेरे से. Okay. So I'm sure, sir, you are a regular consumer of zinc content since your initial days, like बचपन से हम भी देखते आ रहे, आप भी देखते होंगे. तो 2000s का ज़माना और अभी जिंग, बहुत सारे लाइक जिंग हैज सो मेनी इंटरेस्टिंग शोज एज सर मेंशन. सो क्या किया? या सो नाउ सिंस यू आर एसोसिएटेड विद जिंग, सो हाउ डू यू सी द इवोल्यूशन ऑफ जिंग फ्रॉम अर्लियर डेज टिल नाउ? मैं आई थिंक जिंग आपको वही कंटेंट प्रोवाइड करता है जो सबसे फ्रेश है, जो सबसे नया है. और पिछले 10-15 सालों में काफ़ी चीज़ें चेंज हुई हैं म्यूज़िक में भी. रैप आ गया और म्यूज़िक काफ़ी चेंज हुआ है. कहते हैं कि मतलब पहले लिरिक्स के मतलब हुआ करते थे, अब लिरिक्स के मतलब नहीं होते. तो काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई हैं, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट जनरेशन्स हैं, अलग अलग टाइप की म्यूज़िक हैं, अलग अलग टाइप के शोज़ हैं, अब के ड्रामास भी आ गए हैं.
उनके अलग यू नो फैन फॉलोइंग है उनकी, उनके अलग यू नो कंटेंट है. तो हम, मुझे लगता है कि हम इवॉल्व हो रहे हैं हर तरीके से, और जो भी एवोल्यूशन में जो सबसे क्या बोलते हैं, जो सबसे कूल चीज़ें होती हैं, जो सबसे फ्रेश चीज़ें होती हैं, आई थिंक जिंग पिक्स इट अप एंड यू नो शोकेसेस इट और एम्पलीफाइज इट, और वो यूथ तक पहुंचती हैं, और फिर ऑब्वियसली टेस्ट उस हिसाब से और बढ़ता रहता है और चेंज होता रहता है. बट एवोल्यूशन तो हर चीज़ में है यार, आर्ट फॉर्म है तो वो एक तरीके से नहीं रह सकता. यहाँ पे नए गाने भी दिखाए जाते हैं, पुराने भी दिखाए जाते हैं, जैसे कि मैम ने कहा, तो सारे मतलब एक मिश्रण है एक तरह से, इट्स अ गुड मिक्स ऑफ द न्यू जेन एंड यू नो द ओल्डर बिट्स विच इज़ काइंड ऑफ फ्रेश. सो इट हैज़ एन ऑडियंस फॉर एवरीथिंग, बट अल्टीमेटली प्लेटफॉर्म है तो जो भी आप देखोगे वो सबसे रेलेवेंट चीज़ें होंगी, फिल्टर्ड चीज़ें होंगी, और कई बार ऐसी चीज़ें होंगी जो शायद इतनी फेमस नहीं है, लेकिन यू नो जिंग आपके पास लाता है. के ड्रामास इतने सारे मैंने सुने भी नहीं हैं, बहुत सारे नाम, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ जो आ रहे हैं, और काफ़ी फैन फॉलोइंग है वहाँ पे लोगों की. सो आई एम ग्लैड दैट जिंग इज़ डूइंग दिस एंड ब्रिंगिंग द बेस्ट फ्रेश कॉन्टेंट अक्रॉस. सर मैं रैपर नहीं हूँ, ये बोल के मैं थक गया हूँ, बट आई एम थैंक यू सो मच कि आपको लगा कि मैं हूँ, क्योंकि मैंने वो किरदार निभाया था. और मैं, हाँ सर, वो मैं सीरियल किलर या चीटर भी नहीं हूँ, जैसे कि पिछली फिल्म में थे. लेकिन सर रैप तो मतलब मैंने उस समय किया था, बट मतलब एक स्किल है जो अक्वायर कर लेते हैं, अलग अलग किरदार प्ले करते हैं. मैं बिलीव करता हूँ कि मैं जो करता हूँ वो ठीक से करता हूँ. तो जिंग को लेके आप रैप मतलब अच्छा पता नहीं, मतलब मैं कुछ फ्री फ्लो कुछ बना सकता हूँ. ये टू द यूथ जो भी जिंग देखता है, जो भी जिंग फॉलो करता है, उनके लिए तू अपना नाम बढ़ा कर, काम बढ़ा कर, उठ खड़ा चल, चलते ही रहेगा क्या भाग दौड़ कर, गिरेगा तू नीचे संभाल तेरा सर, पब्लिक भी खींचेगी फिसले पकड़, उड़ने का डर तेरी पंखों की जड़, तेरे अंदर कोशिश तो कर, निकलेंगे पर. सो दैट वाज अमेजिंग, कम ऑन एवरीबॉडी, लेट्स गिव अ बिग हैंड, अमेजिंग. सो ये सारी युवा पीढ़ी के लिए है, जो जिनको लगता है कि उन्हें कोई समझ नहीं पा रहा है, लेकिन जिंग है उनके लिए. सो जिंग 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 जैक. Sir, thank you so much for like, you know, doing this. Ye bahut acha tha, and that was so incredible, man. That was so good. Ye aapne likha tha postally, if I'm not wrong. Haan, I've seen in one of the interviews. Uski matlab crafting kar raha tha, to main kuch cheeze likhta tha. Yeah, yeah. To ye maine hi likha hai. Yaar, please isko copyright wise maine kuch kar. Pata nahi itna acha hai bhi nahi kiya, but jo bhi hai maine likha tha, dil se likha tha. Aur meri that was really amazing. All right, so ladies and gentlemen, first of all, apologies for the glitch for that brand film. Now we're going to have a brand film over the screen. I would request my persons to just dim the light and let's enjoy. Yes. Dodegi ab. Have a photo up now with the tribe. Finally, I think, whoa, good to go. All right, so what I'm telling, just light thoda bright kar do thoda. All right, Sid, what I'm telling, we're going to have this music now, all right? And I would really appreciate, please join us here first of all.
All right. And I would really appreciate, like, if somebody from, you know, from media join us over the stage. Oh, come. Woo! Aajao. And one more person, this gentleman. Yaar, inke sawal kafi curated, kafi teekhe hote hain. And he gonna do a crazy dance out here. All right, so we're gonna have the music. Let's enjoy. Oh, he's doing well. All right. So can we play this music? This music. Can we play? Yeah. All right. Let's do it. Oh, she's excited, huh? Oh, amazing. Come on, yaar, taaliyan ho jaye. Come on, media tribe. Taaliyan ho jaye inke liye. I think they've... Aur ye cheez to hum bilkul nahi chhodenge. We gonna see, aaj hum ye dekh ke hi rahenge, the brand film. Apni vibe, apni tribe, can we have the music? Darnak. Full power. Next level, amazing. Aur, nahi, aare achha tha. And especially that dance, that these two... Come on यार, ये दोनों के लिए तालियां हो जाए. I think यार, amazing. My brother शर्मा के नाच रहे थे, but बहुत अच्छा नाच रहे थे. That was amazing. And you also. All right, so ladies and gentlemen, now you, Argo sir, Vishnu sir, and said gonna head to a bowling zone now. All right, so let's catch up few movements out there also. Thank you so much, and I think we really enjoyed. We have come. We gonna close this interview portion out here now. Thank you so much, ladies and gentlemen. And that's all from... डाल दो लेकिन इधर खुला है